So on page number 13, today we will discuss another poem, that is Little Things, means Choti Cheeze. This poem is written by an American poetess, Julia Carney. And this poem tells you about the importance of living things, little things in this world. Like even the little things are important in this world, and nothing is non-valuable in this world. Everything is valuable, everything has its own importance. So very small poem having only 8 lines and 2 stanzas are there. Little drops of water, little grains of sand make the mighty ocean and the pleasant land. Pani ke chote chote katre, ret ke chote chote zarrat banate hain ek taakatwar samandar aur ek khushnuma zameen. Kehte na katra katra milkar darya banta hai. Bilkul waisi pani ke chote chote katre hain, wo milkar banate hain ek mighty ocean. Mighty means taakatwar, ek taakatwar samandar banate hain bada. Aur chote chote ret ke zarrat, grains of sand, जब आपस में मिलते हैं तो प्लेजेंट लैंड, एक खुशनुमा ज़मीन एक बन जाती है. ठीक है, सेकंड स्टैंजा, लिटिल डीड्स ऑफ काइंडनेस, लिटिल वर्ड्स ऑफ लव मेक आवर वर्ल्ड एंड ईडन लाइक द हेवन अबव. रहमदिली के छोटे छोटे काम, डीड्स मतलब होते हैं काम, काइंडनेस मतलब रहमदिली. रहमदिली के छोटे छोटे काम, लिटिल वर्ड्स ऑफ लव मोहब्बत के छोटे छोटे अल्फाज, मेक आवर वर्ल्ड एन ईडन, ये बनाते हैं हमारी दुनिया को एक जन्नत का बाग. ईडन मतलब होता है जन्नत का बाग, जन्नत अदन भी उसको कहा जाता है, जो जन्नतुल मुकद्दस जो है वो, तो उसके जो बाग है उसको हम ईडन कहते हैं इंग्लिश में. तो अगर आप मेहरबानी के छोटे छोटे काम करें, मोहब्बत के छोटे छोटे अल्फाज बोलें, तो ये दुनिया जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाएगी. लाइक द हेवन अबव, जैसे ऊपर आसमानों में अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है. तो अगर आपको दुनिया को ही जन्नत बनानी है अपनी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, रहमदिली के, काइंडनेस के छोटे छोटे डीड्स, छोटे छोटे काम करने पड़ेंगे, और मोहब्बत के छोटे छोटे अल्फाज आपको लोगों से कहने पड़ेंगे. अगर आप लोगों में रहमदिली दिखाओगे और लोगों में अगर आप मोहब्बतें बाँटोगे और मोहब्बत के अल्फाज बोलोगे, तो क्या होगा, हमारी दुनिया जन्नत का एक बाग बन जाएगी. बिल्कुल वैसी एक जन्नत जैसे अल्लाह ताला ने ऊपर आसमानों में बसाया है. आगे बस